'Cause I just wanna go to the deep end. I just wanna go. हे गाइस, कैसे हैं आप सब। आज के इस वीडियो में हमारे पास है टेक्नो का स्पार्क गो 2021 और इस वीडियो में फ्रेंड्स हम आपको बताएंगे अगर आप इस फोन में अपनी रिंगटोन वगैरह सेट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। मतलब आपको कोई रिंगटोन वगैरह पे गाना वगैरह लगाना है तो कैसे लगाएंगे, या फिर रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं, ये सब आपको इस वीडियो में पता चलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। चलते हैं फ़ोन की सेटिंग के अंदर। आप अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से हल्का सा स्क्रॉल कर लीजिए। स्क्रॉल करके आपको देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। तो सिंपल आप ये वाले ऑप्शन में आ जाइए। यहाँ आने के बाद आपके फ़ोन में जो भी साउंड वगैरह होता है आप यहाँ पे आने को उनकी सेटिंग कर सकते हैं। कम ज़्यादा करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। इस फोन में एक अच्छा फीचर आपको देखने को मिलता है जो कि इंग्रेजिंग इनकमिंग कॉल रिंगटोन। इसको आप इनेबल कर देते हैं तो आपके फ़ोन पे कोई भी कॉल्स वगैरह आएगी तो पहले आपका फ़ोन हल्के से उसको बोलेगा, उसके बाद आपकी फ़ोन की जो रिंगटोन है वो लाउड होती जाती है। इस तरीके से आप इस वाले फीचर को इनेबल करके ये सेटिंग कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको इस फोन में डू नॉट डिस्टर्ब भी देखने को मिलता है। यहाँ पे आने के बाद उसकी आप सेटिंग वगैरह कर सकते हैं, लगा सकते हैं उसको। इसके बाद आपको देखने को मिल जाता है फ़ोन की रिंगटोन की सेटिंग। तो सिंपल आप सिम 1 पर रिंगटोन वगैरह लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर आ जाइए। आपके फ़ोन में जितनी भी रिंगटोन होंगी वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो सिंपल आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं तो सिंपल यहाँ आने के बाद आपको इस तरह से सेलेक्ट करना होता है और ओके कर देना होता है तो आपकी रिंगटोन यहाँ पे चेंज हो जाती है। अब यहीं पे आपको गाना वगैरह लगाना है रिंगटोन पे, तो वो कैसे लगाएंगे, जैसे कि आपने गाना डाउनलोड कर रखा है और आपके फाइल मैनेजर में तो आप उसको सेट करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना है, आप यहाँ पर आइए और नीचे की तरफ आपको देखने को मिलेगा ऐड रिंगटोन। तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना होता है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको 3 डॉट दिखेंगे, इस पर क्लिक कीजिए। सो इंटरनल पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपको 3 लाइन दिखती है साइड में, इस पर क्लिक करके आपको आ जाना है अपने फ़ोन के अंदर। अगर आपने फ़ोन में डाल रखा है तो फ़ोन में जाना है, नहीं तो आपकी मेमोरी कार्ड में पड़ा हुआ तो आपको नीचे मेमोरी कार्ड भी शो हो जाएगा। तो जिसमें भी आपकी वो रिंगटोन है उसमें जाइए। सिंपल इस तरीके से हम आ जाते हैं। अब हमने जैसे कि गाना वगैरह डाउनलोड कर रखा है या फिर यहाँ पे रिंगटोन वगैरह हमने किसी मेमोरी कार्ड में लगा रखी है तो हमें वो देखना है कि हमने किस फोल्डर में सेलेक्ट किए हैं। तो जैसे कि हमने डाउनलोड किया तो डाउनलोड में आएगा, तो सिंपल हम डाउनलोड पर क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपके फ़ोन में जो भी गाना वगैरह होंगे वो आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो सिंपल आपको उस गाने वो रिंगटोन वगैरह आपको सेलेक्ट करनी है इस तरीके से, तो आपकी वो रिंगटोन यहाँ पे ऐड हो जाती है। तो अब यहाँ पे आएंगे कहीं ना कहीं आपको वो देखने को मिल जाएगी। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे हमारी रिंगटोन आ चुकी है। इस पर हम सेलेक्ट करेंगे और इसको ओके कर देंगे तो हमारी ये रिंगटोन सिम 1 पे सेट हो जाती है। इस तरीके से आप यहाँ पे रिंगटोन की सेटिंग कर सकते हैं। और कुछ सेटिंग करना चाहते हैं आप साउंड वगैरह की तो आपको वो भी ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आपकी जो स्क्रीन लॉक है उसका साउंड आपको बजना चाहिए तो यहाँ से इनेबल कर दीजिए। तो आप जब लॉक स्क्रीन करेंगे तो आपका यहाँ पे एक साउंड आ जाता है। इसी तरीके से टच का साउंड ओपन कराना चाहते हैं तो यहाँ से इनेबल करके अपने टच का साउंड ओपन करा सकते हैं। और आपको बैक बटन यहाँ पे आप बैक करेंगे तो आपका हल्का सा वाइब्रेट होना चाहिए तो यहाँ से आप इसको भी इनेबल कर सकते हैं। ये सब आप यहाँ से इनेबल और डिसेबल कर सकते हैं बहुत आसानी से। तो फ्रेंड इस तरीके से आप यहाँ पर कुछ सेटिंग वगैरह भी कर सकते हैं रिंगटोन की, और रिंगटोन बहुत आसानी इस तरीके से आप इस फोन में लगा पाते हैं। आई होप दोस्तों आपको समझ में आया हो कैसे आप इस फोन में रिंगटोन लगा सकते हैं। आशा करते हैं फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।